हाँ तो भाई आज शाम मेरे भाई दोनों ग्राउंड चले गए और मैं घर में वेलिकारी बैठी रही। पहले तो मैं आधा एक घंटा मोबाइल चलाती, लेकिन भाई मैं मोबाइल की इतनी कोई शदाई हूँ नहीं, इसलिए मुझसे मोबाइल 3 दिन चलाया गया नहीं और मैं मोबाइल से बहुत जल्दी तंग आ गई। और भी मैं तो उन अजीम लोगों को सलामी पेश करती हूँ जो पूरा पूरा दिन बैठ के रील्स देखते रहते हैं। मैं तो बहुत जल्दी तंग आ जाती हूँ रील्स से। और मैं कहती हूँ मुझे ना कोई काम देते रहो। घर में काम तो बहुत सारे होते हैं, सफाई करो, झाड़ू छाड़ू करो, लेकिन ये काम मुझसे ना मैं भागती हूँ, ये काम मुझसे नहीं होते, पता नहीं क्यों। हाँ बाकी बर्तन शर्तन मैं धो देती हूँ, लेकिन आजकल मुझे शौक चढ़ा हुआ है खाना पकाना सीखने का, तो बस मैं वही काम कर रही हूँ आजकल। और मैंने बनाई तो ये जेली थी जेल्टन पाउडर से, लेकिन ये जेली बनी अजीब सी रबड़ सी बन गई। और मेरा इस जेल्टन पाउडर से कोई बहुत ही बुरा एक्सपीरियंस रहा है, इसलिए अब मैंने तो ये कभी नहीं लाना दोबारा।